डिजर्ट पर एक नन्हा नारियल का बीज हवा से आ गिरा। वहां ना मिट्टी थी ना पानी, बस पत्थर और धूप ही धूप। एक दिन एक घोड़ा वहां से गुजरा और उसने देखा बीज धूप में तड़प रहा है। उसने पास की झील से अपनी मुंह में पानी भरकर रोज उस बीज को सिंचना शुरू किया। धीरे धीरे बीज अंकुरित होकर हरा भरा नारियल का पेड़ बन गया। उसकी छांव में जानवर बैठकर आराम करने लगे। घोड़ा ने पेड़ के नीचे अपना ठिकाना बना लिया, लेकिन एक दिन भयंकर तूफान आया और पेड़ गिर पड़ा। घोड़ा का बसेरा उजड़ गया और वह बहुत दुखी हुआ। लेकिन यह क्या, आपने इस घोड़े के लिए एक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।